लो गाइस, तो हम आ चुके फिर से एक नई वीडियो के साथ में आपके साथ में। और आज करने वाले हैं कि जमीन के अंदर डीजे को गाड़ेंगे। और आप देखते रहिए हमारे यूट्यूब चैनल को। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइबर। चलते हैं। Groups that we're dealing with now. हमने अभी स्पीकर ले लिया और जमीन के अंदर गड्ढा खोद दिया। उसके अंदर आप देख रहे हो दफना रहे हैं स्पीकर को। तो ये अंदर जमीन के अंदर बजाएंगे। पता नहीं हमारे स्पीकर को नुकसान नहीं हो जाए। The dangerous groups that we're dealing with now. तो हम इसको गाड़ दिया है जमीन के अंदर। देख रहे हो आप। हमने इसको जमीन के अंदर गाड़ दिया। अब इसकी आवाज गाइस, इसकी अब हम आवाज चेक करेंगे कि हमारी स्पीकर है जो कि कुमावत का है, ये आवाज बाहर देता है या नहीं देता है। इसका भी हम सेटिंग करेंगे। सो गाइस, फाइनली हम स्पीकर को दफना दिया है। इसकी अब आवाज चेक करने वाले हैं कि बाहर आती है आवाज नहीं आती है। और देखते रहिए वीडियो हमारा एंड तक। और अच्छा लगे तो लाइक कर देना। और चलते हैं, अब स्टार्ट करते हैं स्टेप को। तो भाई स्टेप को स्टार्ट किया जाए। ब्लूटूथ जोड़ो भाई। सो गाइस, हमारी यहाँ पर आवाज आ रही है यहाँ पे। सो गाइस, तो हमारी यहाँ पर आवाज भी आने लग गई है कि जमीन के अंदर पे भी ये स्पीकर कवर करता है, आवाज को बाहर की तरफ खींचता है। और आप लेके आओ अंदर, पास लेके आओ कैमरामैन। आवाज आती होगी, धीरे धीरे आपको भी पता चल रहा है कि आवाज आती है। आवाज आ रही है इसके अंदर, धीमे धीमे आ रही है, थोड़ी थोड़ी आवाज आ रही है धीमे धीमे। और देख सकते हो यहाँ हमारा टाइम है, कुछ देसी जुगाड़ी है।